हाँ जी, की हाल है? सब ठीक ठाक। तो आज हम करने वाले हैं, तो ये आप देख रहे होंगे, ये A4 साइज़ की एक एरोप्लेन है। तो आज हम बनाने वाले हैं कि एक ह्यूज एरोप्लेन जो कि बनने वाली है। दिखाता हूँ मैं, ये इस टाइप की पेपर ऐसे ही हम 26 पेपर लेंगे, उसी से हम आज बनाएंगे एक ह्यूज एरोप्लेन। तो चलिए करते हैं एक बहुत ही बड़ा एरोप्लेन बनाने। तो करते हैं शुरू। बहुत ही बढ़िया एरोप्लेन है। तो इसे हम फोल्ड कर लेते हैं एक तरफ से और फिर ये अपने चिपका देंगे, इसमें टेप हम इसमें लगा देंगे। हमें इसमें टेप इसमें लगा देते हैं वरना दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना, कि हमें इसको हमने उड़ाना भी है। तो मैंने जो नाव जो मैंने बनाई थी वो तो आपने देखी होगी, और अब हम जा रहे हैं ह्यूज एरोप्लेन बनाने। तो हमारा तो काम है नई नई चीज़ें करना, और आपका काम है आपको तो पता ही है, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। तो वो अपना काम आप खुद कर दीजिए। पलट देते हैं, आराम आराम से नीचे पलट देते हैं। तो हमने जो एक फोल्ड हमने करने पर अब दूसरी फोल्ड हम आप करने जा रहे हैं। और फिर बताएं कि हम पेपर से क्या बनाएं। थोड़ा देर ही लगे, लेकिन ऐसा काम करो जो कंप्लीट हो सके। ऐसा काम मत करो जो कंप्लीट ना हो। तो इसे अब हम फोल्ड करना शुरू करते हैं। तो फाइनली हमने टेप लगाने का जो काम हमने कर लिया, बस लास्ट काम है बस इसे फोल्ड करना। फिर मैं ऐसे में उड़ा के भी मैं दिखाऊंगा कि इतनी बड़ी एरोप्लेन, एक पेपर की एरोप्लेन कैसी उड़ती है और कैसी दिखती है लास्ट टाइम पर। तो वीडियो को एंड तक देखें, तब आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। देन इसके बाद इसकी लास्ट फोल्ड होगी, पीछे वाले में किसी वैसे ही हम इसको भी हम करें। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना। तो ये लास्ट फोल्ड है, हम इसे हम करते हैं, देखते हैं बराबर हुई है या नहीं। तो हमने यहाँ फाइनली जितना भी हमने मोड़ना था वो हम मोड़ चुके हैं, और ये एरोप्लेन जो हमारी फाइनली हमारी तैयार हो गई है। तो हम चलते हैं इसको हम उड़ाने के लिए, ठीक है। और फिर इसका जो होगा पंख, इसे हम खोल देंगे। तो पहले इसे उठाते हैं और फिर देखते हैं क्या हम इसे उड़ा पाते हैं या नहीं। तो इसको मैं इसको पीछे से मैं दोनों पंखों में पकड़ूंगा, और ये बंदा इसके जो बीच की होती है उसको वो पकड़ेगा, ठीक है। तो दोनों जो पंख होती है उसको मैं पीछे से मैं खोलता हूँ। तो इसके जो दोनों पंख है उसको मैंने खोल दिया, और ये बंदा जो है बीच की जो होती है उसको वो पकड़ेगा, ठीक है। तो हमने यहाँ जो दुनिया की सबसे बड़ी एक न्यूज़पेपर की प्लेन हमने यहाँ बना दी है, बट इसका विंग्स पंख ही इतना ज़्यादा भारी है ना कि हम इसे उड़ा नहीं सकते हैं। फिर भी हम इसे उड़ाने की कोशिश करते हैं। मुझे तो नहीं लगती है उड़ेगी, तो कोशिश कर लेते हैं। 1 2 3 फेंक दो भाई, आगे फेंक दो। तो देख सकते हैं ये इतनी ज़्यादा भारी है कि हम इसे उड़ा नहीं सकते। लेकिन बट हमने जो कहा था कि मैं बना के मैं दिखाऊंगा एरोप्लेन दुनिया की सबसे बड़ी, तो वो मैंने न्यूज़पेपर से वो मैंने बना के दिखा दिया। तो आप लोग इस वीडियो के लिए जल्द से जल्द जो लाइक का बटन है उसे ठोक दें, और 50,000 लाइक तक ज़रूर बढ़ा दें। तो हमने जो इतनी कम उम्र में हमने इतनी ज़्यादा हमने मेहनत की, तो हम उड़ा तो हमने नहीं सीखे, क्योंकि इसका पंखी विंग से बहुत ज़्यादा भारी है। वो आप खुद आप देख सकते हैं, इतना बड़ा हमने एरोप्लेन हमने बना लिया। तो इसके लिए 1 लाइक तो बनता है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं ऐसी धमाकेदार वीडियो में। गुड बाय।